नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल एजुकेशन एंड टेक्निकल न्यूज में। दोस्तों, जो LDC 2018 की टाइपिंग डेट थी वो पहले ही आ चुकी थी और आज इसकी फीस कैसे जमा करानी है, किस माध्यम से जमा करानी है, उसका नोटिफिकेशन आ चुका है। यहाँ आप साफ साफ देख सकते हो, अभी ये नोटिफिकेशन कुछ ही मिनट पहले जारी किया गया है, जिसमें लिखा है LDC एग्जाम 2018 फीस नोटिफिकेशन LDC टाइपिंग फॉर सेकेंड फेज। यानी जो LDC की टाइपिंग होगी उसके लिए आपको फीस जमा करानी है, तो वो किस प्रकार से जमा करानी है और कितने रुपए रखे गए हैं, किस डेट तक आपको जमा करानी है, इसके बारे में बताया गया है। दोस्तों, मैं आपको खुद बताऊंगा कि किस प्रकार से आपको फीस जमा करानी है, पूरी तरीके स्टेप बाय स्टेप समझा दूंगा ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आए। दोस्तों, एक बात बता दूं, मैं अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हो तो मैंने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से आप मुझसे जुड़ सकते हो ताकि कोई भी LDC के रिगार्डिंग अपडेट आए तो आप मुझसे सबसे पहले अपडेट पा सकते हो। आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि एजुकेशन के रिगार्डिंग हर अपडेट आपको सबसे पहले दी जाएगी और LDC 2018 के रिगार्डिंग जितनी भी अपडेट आएगी वो भी सबसे पहले दी जाएगी। चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं। मैं इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेता हूं और देखता हूं कि इसके अंदर क्या कहा गया है। जी हाँ दोस्तों, डाउनलोड कर लेता हूं मैं। दोस्तों, नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के बाद में यहाँ आप देख सकते हो 6/8/2019 आज का है। बोर्ड की पूर्व समय संख्या विज्ञप्ति क्रमांक 336 दिनांक 23/7/2019 के अनुसार लिपिक ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती 2018 के द्वितीय चरण सेकंड फेज की परीक्षा दिनांक 3/9/2019 से दिनांक 6/9/2019 तक कंप्यूटर पर हिंदी व अंग्रेजी में टंकण गति व दक्षता परीक्षण ऑनलाइन आयोजित की जा रही है। इस टंकण गति और दक्षता परीक्षण हेतु अभ्यर्थी से निम्नानुसार जो कंप्यूटर शुल्क है वो लिया जाएगा। तो सामान्य वर्ग है, उसके सामान्य वर्ग और अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के क्रिमिनल श्रेणी को तो दिया जाएगा 450 और अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, नॉन क्रिमिनल को 350, अनुसूचित जाति जनजाति को 250। अभ्यर्थी द्वारा जो कंप्यूटर शुल्क है वो स्वयं के SSO ID जो बनती है, जो आपने फॉर्म भरा था उस टाइम भी SSO ID से ही भरा था, तो उसके ऊपर जाना है। लिपिक ग्रेड से जो सीधी जो रिक्वायरमेंट पोर्टल है उस पर आदमी, जैसे आप खोलोगे SSO ID तो उसमें रिक्वायरमेंट पोर्टल दिया हुआ होगा, उस रिक्वायरमेंट पोर्टल पर आप क्लिक करोगे तो वहाँ पर आपको LDC वाली वैकेंसी आएगी। वहाँ पर आपको एडमिट कार्ड का सेक्शन आएगा, जिसके अंदर आप क्लिक करके अपना जो प्रवेश पत्र डाउनलोड करना है, लेकिन उससे पहले आपको फीस जमा वहीं से करानी है। इसके अलावा मैं बता दूं कि जो फीस जमा नहीं करवाएंगे उनका प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं होगा, यानी कि उनका प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं जारी किया जाएगा, उनका एडमिट कार्ड जारी नहीं किया जाएगा जो फीस नहीं जमा कराते हैं। तो 14/8/2019 से यथाशीघ्र ऑनलाइन जमा कराया जा सकता है। ये आप क्लियर हो गई। यहाँ पे मैं बता दूंगा परीक्षा हेतु मॉक टेस्ट का लिंक, जो मॉक टेस्ट का लिंक है वो 14/8/2019 से 2/9/2019 तक बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगा, जिससे अभ्यर्थी आवश्यक रूप से ट्रायल कर सकते हैं। पहली चोट ट्रेनिंग करनी है तो वो इससे कर सकते हैं। इसके लिए मैं लिंक सबसे पहले 14 को आते ही उपलब्ध करा दूंगा। और मैंने टाइपिंग की डेट भी मैंने पहले ही बता दी थी, आप मेरा वीडियो देख सकते हो पिछले वाला। 7 दिन पहले मैंने कहा था कि 7 तारीख से पहले पहले आपकी टाइपिंग डेट आ जाएगी। 7 तारीख हुई नहीं है अभी तक, 1 दिन बाकी है। यहाँ पे ये चीज़ मैंने पहले बता दी जब उसका आया था नोटिफिकेशन की हिंदी इंग्लिश किस प्रकार से आपकी टंकण लिपि, ये तो आपको पता ही है टाइपिंग वालों को। तो यहाँ पर आपको दो जो नोटिफिकेशन दिए गए उसके अंदर मैं बता दूं कि इसमें सबसे बड़ी शर्त यह रखी गई है कि जैसे आपका एडमिट कार्ड आएगा तो एडमिट कार्ड को जैसे परीक्षा खत्म होती है तो आपको जो परीक्षा लेने वाला होता है, जहाँ के आपको ड्यूटी है जिसकी इन्वेस्टिगेटर, तो वहाँ को इन्विजिलेटर होता है, तो वहाँ उसी को आपको एडमिट कार्ड अपना लौटाना है। अगर आप उसका प्रवेश पत्र नहीं लौटाते हो तो आपका रिजल्ट रोक दिया जाएगा, यह आपको वापस लौटाना है। इसके अलावा यहाँ पर यह भी दिया गया है कि आपको कीबोर्ड नहीं लेकर आना है, कीबोर्ड वगैरह ये चीज़ें आपको लेकर नहीं आनी है। 500 पॉइंट ये लिखा गया है कि अपनी जगह पर बैठने के पश्चात कंप्यूटर पर लॉगिन करके अभ्यास परीक्षण में अपने मॉनिटर कीबोर्ड में माउस का परीक्षण करके सुनिश्चित कर लें। यानी कि आप जैसे बैठते हो तो उससे पहले चेक कर लें कि आपका कंप्यूटर सही काम कर रहा है, कीबोर्ड सही काम कर रहा है कि नहीं काम कर रहा। फिर उसके बाद में अगर ट्रायल आप चालू कर देते हो टाइपिंग टेस्ट, बाद में कोई पहले आपने चेक नहीं किया और बाद में हो जाती है तो वो प्रॉब्लम के लिए जिम्मेदार कोई भी नहीं होगा। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी सूचना।
आगे भी हमारी हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, बेल आइकन दबा लें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। और दोस्तों अगर आपका अब भी कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में टाइप करें, मैं आपका 100% जवाब दूंगा। धन्यवाद दोस्तों, वंदे मातरम।